मैं इस वक्त हूँ अंधेरी वेस्ट इन्फिनिटी मॉल के पास, जो आप मेरे पीछे देख सकते हैं। ये है इन्फिनिटी मॉल। यहाँ है हुंडई का शोरूम और ये रहा लोअर ओशिवारा का मेट्रो स्टेशन। मैं इस मेट्रो स्टेशन से पहली बार ट्रैवल करने वाली हूँ। मैं जा रही हूँ एक मीटिंग के लिए, तो बहुत ट्रैफिक है, इसलिए बाई रोड नहीं प्रेफर कर रही हूँ।